फोरकास्ट पे तो बिल्कुल भी नहीं आ रहा था कि वहाँ पे स्नो हो रही है। तो वो जो पेशेंट था उस रेस्क्यू के अंदर, वो उन्होंने रेस्क्यू वालों ने उस पेशेंट को निकाला। तो उन लोगों ने फैसला ये किया कि हम अपना ये जो बच्चा है ये किसी को हैंड ओवर करते हैं, उसे करते हैं। अस्सलामुअलैकुम। 7 जनवरी 2022 किसी के लिए एक नॉर्मल दिन है और किसी के लिए उसका आखिरी दिन है। आज हमारे साथ हमारे एक दोस्त हैं, हैदर बुखारी, who was actually a witness to the Murray incident. Let's have a chat with him and see what he saw. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप ब्रो? ठीक ठाक हैं? आप कैसे हो? मैं फिट फाट, अल्लाह का शुक्र। Which date did you go to Murray? अच्छा, बेसिकली स्टोरी कुछ ऐसे हुई थी कि मरी हमारा जाना क्यों हुआ था। मैं यहाँ से बिगिन करता हूँ। मेरी एक्चुअली बर्थडे थी 6 जैन को, जो कि यानी कि 5 की नाइट को हमने यहाँ पे लाहौर में ही स्पेंड की, और हम तकरीबन कोई 1:30-2 बजे हम यहाँ से निकले हैं। अच्छा, सीन ऐसे था कि दोस्त थे साथ, गाड़ी एक ही थी और हम 5 जने थे उसके अंदर। यहाँ से हम लोग निकले हैं तो हमें पता लगा कि मोटरवे इज़ टोटली क्लोज्ड, हम यानी कि मोटरवे पे नहीं चढ़ सकते ड्यू टू फॉग। और तो हमने उसके ऑल्टरनेट हमने जीटी रोड यूज़ की, जो कि खुली हुई थी, यानी कि सिर्फ वही एक रास्ता था जाने का। अच्छा, वहाँ से जीटी रोड से हम लोग पहुँचे हैं इस्लामाबाद पिंडी सुबह तकरीबन 6 बजे। और 6 बजे इस्लामाबाद से हमें यानी कि मरी एंटर के लिए, आपको पता है कि 2 हाईवेज़ हैं, एक न्यू हाईवे उन्होंने बनाई हुई है और एक ओल्ड वाली है। तो हम लोग न्यू वाली से मरी के लिए रवाना हो गए, जो कि हमें लगे कोई 1.5-2 घंटे, हमें 2 घंटे के अंदर हम अप्रोक्सीमेटली हम लोग मरी पहुँच चुके थे। अच्छा, उधर पहुँचे हैं जब, तो इस तरह नहीं लगा कि यहाँ पे कोई पता नहीं तूफ़ान आने वाला है, यहाँ पे कोई ट्रैफिक जैम है, कि यहाँ पे इतनी पब्लिक एक टाइम पे इकट्ठी हुई है। यानी कि इनिशली आपको ये कोई बिल्कुल महसूस नहीं, और ना ही वहाँ पे कोई ऐसे लोग खड़े हुए हैं या पुलिस वाले हैं या उधर अपने ही मरी के मुकामी हैं जो कि हमें बता रहे हो कि यार एटलीस्ट बॉय ऊपर मत जाओ ऊपर, यानी कि आगे पब्लिक ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है जगह। अगर 10 बंदों की एक जगह है, वहाँ पे 12-13 लोग बैठे हुए हैं, तो तुम वहाँ पे नहीं जा सकते। तो हमें यानी कि वहाँ पे बताने वाला कोई नहीं था कि भाई ऊपर जाओ कि ना जाओ। अच्छा, हमने क्योंकि एक्साइटेड थे कि यार मरी जाना है, थोड़ा सा फ़न वगैरह करेंगे, और पता लगा था दोस्तों से, फोरकास्ट पे तो बिल्कुल भी नहीं आ रहा था कि वहाँ पे स्नो हो रही है, और ये तो बिल्कुल भी नहीं आ रहा था कि वहाँ पे स्नो कॉन्टीन्यूसली होगी या स्टॉर्म आएगा या बारिश होगी, इस तरह की कोई ऐसी बातें नहीं थी। हाँ, हमें ये बातें पता थी कि यार वहाँ पे ऑलरेडी पब्लिक बहुत ज़्यादा हो चुकी है। ऑलमोस्ट कितनी पब्लिक थी उस वक्त? जो मैंने देखा है, मैंने जीपीओ में ऐसी जगह नहीं देखी जहाँ पे मुझे सर नज़र ना आया हो, मतलब कि फुल ऑन फुल। अच्छा, हम नीचे से जब हम हाईवे हमारी ख़त्म हुई है और मरी हमने एंटर होना था, मरी एंटर होने के लिए हम माल की तरफ को जाने लगे, तो वहाँ से हमारा क्यू शुरू हो गया है गाड़ियों का, और हम क्यू में लग गए हैं। अब हम वेट कर रहे हैं कि हमारी बारी है। अब आप जब जीपीओ तक पहुंचे हैं तो कितना टाइम लगा आपको? प्रोबेबली हमें 6 घंटे लग चुके हैं, 6-7-8 घंटे हमें लग चुके हैं। यानी कि मुझे एग्जैक्टली वो टाइम्स, मैंने ऑब्वियसली मुझे नहीं पता था कि यहाँ पे इतना कुछ होने वाला है, तो वो मैंने टाइम्स को इतने खास नहीं याद किए थे, लेकिन एटलीस्ट इतने हमें घंटे लग गए थे ईजीली। अच्छा, जीपीओ जब हम पहुँचे तो मतलब कि सबसे पहला मैं था जिसकी मतलब कह लें कि ऑक्सीजन की वजह से ना तबीयत मेरी थोड़ी सी ख़राब होना शुरू हुई। तो मैंने जीपीओ पे गाड़ी मैं ड्राइव कर रहा था, मैं उतरा, मैंने अपने दोस्तों को कहा कि यार तुम ड्राइव करो, मैं ज़रा कुछ खाता हूँ, मतलब कि कोई वॉक शॉक करता हूँ बाहर निकल के, तो हो सकता है प्रोबेबली मैं ठीक हो जाऊँ। और कुछ ऐसा ही हुआ, मैं बाहर निकला, मैंने स्प्राइट वगैरह पी है, कुछ खाया है, तो मेरा बीपी नॉर्मल हो चुका था। और मैं जब उनको मैंने ढूंढा कि अब वो किधर हैं, तो वो ग्रेजुअली आके चौंक में आ चुके थे जहाँ पे हबीब बैंक है। ठीक है। अच्छा, हबीब बैंक से अब हमने ढूंढ रहे हैं, मतलब कि 3 आ चुके हैं मेरे साथ और एक गाड़ी में है जो कि गाड़ी को मूव कर रहा है। बाकी हम चारों जो हैं वहाँ पे ढूंढ रहे हैं कि हमें कोई होटल मिल जाए रहने के लिए। होटल्स मिल रहे थे,
इतनी आवाम के अंदर, इतनी पब्लिक के अंदर होटल हमें मिल रहे थे, ये भी हमारे लिए एक बड़ी खुशनसीबी वाली बात थी। लेकिन वो होटल का प्रॉब्लम ये था कि जो रूम हमें आम दिनों में 1500 रुपये, 2000, अब मैक्सिमम भी वो कमरा कर लें तो वो 3000 4000 से ऊपर का नहीं है, और वही कमरा हमें उस दिन 18,000, 25,000, 33,000 तक भी ऑफर की गई थी वहाँ पे। क्यों करते हैं यार पाकिस्तानी ऐसे? और मतलब कि वहाँ पे वो चाह रहे थे भाई लेना है लो, नहीं लेना यहाँ से बाहर निकलो, यहाँ होटल में रिसेप्शन में भी ना खड़े हो, रश ना डालो, बाहर हो यहाँ आप लोग। और स्नो की वजह से, ऊपर से बारिश होती है, उसकी वजह से पानी पानी हर तरफ, स्लिपरी हर तरफ था। ठीक है, जिनके पास थे मतलब के वसाइल, या जो लोग इतने बजट से गए हुए थे उन लोगों ने तो ले लिए, जो बाकी थे वो बेचारे कुछ बैग्स रख के अपने माल रोड पे ही बैठे हैं, वेट कर रहे हैं कि यार शायद ये लोग जाएं, खाली हो तो हमें कम पैसों में मिल जाए। लेकिन ऐसा कुछ होने वाला नहीं था। वहाँ से हम निकले हैं और हमने डिसाइड किया कि अब हमें यहाँ पे होटल नहीं मिलने वाला हमारे बजट के मुताबिक, तो इससे बेहतर हम यहाँ से वापस पिंडी जाते हैं, वहाँ पे स्टे वगैरह करते हैं और फिर लाहौर को निकलेंगे। ठीक है, तब तक क्या मतलब ये कुछ 3 आवर्स का ये टर्न्योवर है। ठीक है। उसके बाद हम वहाँ से निकलना शुरू हुए हैं, मतलब कि अब शुरू हो गया असल में स्टे वाला हमारा जो सफ़र है नीचे तक जाने के लिए। नीचे तक मतलब पिंडी नहीं, नीचे मतलब वो पॉइंट जहाँ से हमने हाईवे पे चढ़ना है। ठीक है। वो चौक जिधर से न्यू हाईवे और पुरानी हाईवे का चौक आता है, ठीक है। वहाँ तक पहुँचने का जो अब ये जो सफ़र है ना, ये तकरीबन इसका टाइम टर्न्योवर है कुछ तकरीबन 28 आवर्स का। वाह। 28 आवर्स हम लोग गाड़ी के अंदर ही रहे। सबसे पहले जो वहाँ पे मैंने एक चीज़ नोट की कि आम दिनों में अगर स्नो होती है वहाँ पे, लाइक पिछले साल भी ऑब्वियसली हुई थी, तो वहाँ पे चेन्स टायर के ऊपर वो आपको देते हैं, पठान वहाँ पे होते हैं, वो कमाने का उनका एक जरिया है। तो वो टायर को वो चेन्स लगाते हैं और आपको कहते हैं भैया ना, हम आपके टायर को चेन लगाते हैं, नीचे तक आपको छोड़ के आएंगे, आप 500 पर टायर के हिसाब से पे कर दीजिएगा। ठीक है। या उन दिनों की बात है। लेकिन अब कोई 5,000 मांग रहा है, कोई 10,000 मांग रहा है, कोई हर बंदे के अपने रेट थे, यानी कि जिधर जो मान जाए उन पैसों में। वो मजबूरी का असल में उन्होंने फ़ायदा उठाया और कुछ भी नहीं है। सबसे पहले जो मैंने सीन देखा वो वहाँ पे था, जो कि मुझे लगा कि यार नहीं, ये नहीं होना चाहिए यहाँ पे, कि वहाँ पे एक एम्बुलेंस फंसी हुई थी जो कि 1 वे आ रही थी। आपको पता है मरी की काफ़ी ऐसी सड़कें हैं जो कि 1 वे हैं, लेकिन उसको आना पड़ा उस सड़क से क्योंकि बाकी सारी ब्लॉक थी। सिर्फ एक वो उसको लगी कि यहाँ से मैं अगर ऊपर जाऊँ तो शायद मैं इस पेशेंट को पता नहीं है वो हॉस्पिटल लेके जा रहे थे कि उसको घर छोड़ रहे थे या क्या था। वो उस पेशेंट की जो हालत थी वो बहुत ज़्यादा क्रिटिकल थी। ब्रो उन्होंने वो जो एम्बुलेंस थी वो एक टाइम पे आके स्टक हो गई, और वो स्टक भी कहाँ हुई, हमारी गाड़ी के बिल्कुल इस तरह, बिल्कुल इस तरह। ये एम्बुलेंस है, ये हमारी गाड़ी है, इस तरह स्टक हुई। और हम लोग बिल्कुल लाइव देख रहे हैं कि वो उन लोगों ने, अब हम उनके पास टाइम कोई नहीं है, यानी कि 2-3 घंटे वो लोग खड़े हुए हैं। मतलब आप लोगों की जो गाड़ी थी जहाँ पर, वो कितना मतलब कि आगे और पीछे कितनी तकरीबन गाड़ियाँ होंगी? पीछे होंगी कोई तकरीबन, यानी कि अब लाइन लगी हुई है। ठीक है। किसी भी गाड़ी के अंदर फासला नहीं है, मतलब आप बीच में ही थे, अब गाड़ी की लाइन ही है, आगे भी लाइन है, नीचे तक, पीछे भी अब लाइन है। क्योंकि अब हम क्यू में लग चुके थे, अब आई जा रहे थे, और लोग जो जीपीओ में गाड़ियां फंसी थी वो भी एक एक करके निकल रही थी, हमारे पीछे लगती जा रही थी। वो उन लोगों को भी साहस हुआ कि अब हमने यहाँ से निकलना। तो वो जो पेशेंट था उस रेस्क्यू के अंदर, वो उन्होंने, रेस्क्यू वालों ने उस पेशेंट को निकाला, स्ट्रेचर बाहर निकाला। उन्होंने उसके ऊपर, यानी कि उनके पास कोई इतना वो ख़ास वो कंबल वगैरह नहीं था, तो वो सामने एक होटल वाला था, उसने उसके ऊपर मेहरबानी की। उन्होंने कहा आप ये मेरे से कंबल ले लें, आप इस पेशेंट के ऊपर दें, ताकि अभी स्नो पड़ रही है और ठंड भी काफ़ी ज़्यादा है, तो इसकी तबीयत ना ख़राब हो। तो उन्होंने उसके ऊपर वो कंबल दिया, उसको स्ट्रेचर के ऊपर रखा, और वो लोग हमारे सामने उसको उठा के हाथों में लेके गए। अब ये हमें नहीं पता वो किधर को ले गए, हॉस्पिटल लेके गए हैं, घर ले गए हैं, या किधर क्या करना था उसको, जो भी मेडिकेशन करनी थी वो उन्होंने उसकी। अच्छा, वहाँ से हम निकले हैं, तो अब हम स्लो चल रहे हैं क्योंकि वहाँ पे स्लिपरी है, और मेरे पास ऑल ड्राइव कार थी, तो हमें तो सच्चा है इस तरह स्लिपरी वाला प्रॉब्लम नहीं हुआ। लेकिन वहाँ पे जितनी भी और गाड़ियाँ थी, ऑब्वियसली सारी तो ऑल ड्राइव नहीं थी,
कुछ छोटी भी थी कुछ बड़ी भी थी, तो उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हुई नीचे उतरते हुए। सही। अब हमें नहीं पता कि वो सड़क किधर जा रही है, मुझे गलियों का नहीं नाम पता वहाँ की वो। अब ये इस सारे टेन्योर में कितना टाइम गुजर गया वो तकरीबन? अभी हमें गुजर गए हैं 3 घंटे। ठीक है। जी, जीपीओ से तकरीबन यहाँ तक 3 घंटे गुजर चुके हैं। ठीक है। शायद जानते हो आप लोग, फरहान होटल है वहाँ पे एक, उस गली के अंदर था मैं, मुझे जो याद है, जो मैंने होटल का नाम पढ़ा था वो फरहान होटल था। वहाँ से मैं राइट हुआ हूँ, नीचे को जा रहा हूँ, उस गली के अंदर था। अच्छा, वहाँ से नीचे उतर रहे हैं, बारी बारी हमारी बारी आ रही है, आए हैं मतलब कि मुझे अब उस सड़क का नाम नहीं पता, लेकिन एक चौंक आ गया अब, और उस चौंक में ये हालत है कि इधर से भी गाड़ी आ रही है, इधर से भी आ रही है, इधर से भी आ रही है, इधर से भी आ रही है, यानी कि हर चीज़ वहाँ पे ना जैम हो गई है। सही। और ड्यू टू बर्फ़ के, यानी कि आप साइडों से निकल भी नहीं सकते हो, आपको लाइन में क्यू में ही लगना है और क्यू ही चलेगी। सही। असल जो स्टे था ना हमारा वो वहाँ पे था। जुम्मे का टाइम हो गया, जुम्मा भी गुजर गया, मतलब कि शाम होने लग गई, रात होने लग गई। जैसे ही शाम हुई ना तो हम क्या देख रहे हैं कि अव्वल तो जुम्मे के टाइम के लिए वॉशरूम खुला था वहाँ का, तो वो मैंने देखा कि मतलब कि मुझे भी वॉशरूम आया, मैं वॉशरूम गया तो वहाँ पे देखा कि ना जेंट्स वॉशरूम के अंदर, ऑब्वियसली वहाँ लेडीज़ वॉशरूम तो नहीं होता मस्जिद में, जेंट्स वॉशरूम के अंदर लेडीज़ की लाइन लगी थी, वो जो उनके तरले कर रही थी कि यार प्लीज़ हमें यहाँ पे वॉशरूम करने दें, हमारे पास और कोई यहाँ पे जगह नहीं है कि जहाँ पे हम वॉशरूम वगैरह कर सकें। उनके साथ उनके बच्चे थे, छोटे छोटे बच्चे थे। उस टाइम तक किसी को भी ये चीज़ नहीं थी ज़हन में कि अभी ये बहुत कोई खौफनाक होने वाली है ये चीज़। वहाँ पे अभी फ़न चल रहा था, लोगों के ज़हन में ये था कि स्नो है, हम लोग एंजॉय कर रहे हैं अब, और हमारे ज़हनों में भी यही था ऐसे ही। कि अभी खुल जाती है, अभी खुल जाएगी, चलो ठीक है, अब 10-12 घंटे गुजर गए, अभी खुल जाएगी यार, इतना टाइम हो गया, चलो खुलनी चाहिए। और अब वहाँ पे सारे वेट कर रहे हैं कि कोई आर्मी आ जाए, वहाँ पे कोई पुलिस वाला आ जाए, सिवाय लोकल्स के वहाँ पे कोई भी नहीं था, कि जो कि वो भी चंद ही थे, वो भी सिर्फ वो लोग थे जिनकी अपनी गाड़ियाँ फंसी थी और वो चाह रहे थे कि ये लोग निकले ताकि हमारी गाड़ी भी निकले। सही। तो मैंने देखा वहाँ पे आर्मी की, वहाँ पे कैडेट कॉलेज थे, आर्मी के वहाँ पे क्या क्या इदारे थे, वो लोग चाहते तो वो वहाँ पे सारी गाड़ियों को उस तरफ रुक करते। चलो एटलीस्ट गाड़ियाँ नहीं यार, आप अंदर बैठे हुए जितने भी वहाँ के बंदे थे, पैसेंजर्स थे, उनको आप कहते जो फैमिलीज वाले थे कि यार तुम लोग अंदर आ जाओ, यहाँ पे स्टे करो, जब अकोमोडेट कर देते। जी जब यहाँ पे चलेगा, रास्ता खुल जाएगा तो तुम लोग निकल जाना। लेकिन नहीं, कुछ ऐसा नहीं है। अब हम लाइन में लगे हुए हैं। अच्छा, इतनी देर में ना मेरा एक दोस्त था, उस बेचारे की तबीयत ख़राब हो गई। तबीयत वहाँ पे ख़राब इसलिए हो रही थी, ब्लड लो इसलिए हो रहा था, एक्चुअली स्नो पड़ी जा रही थी कॉन्टीन्यूसली, और गाड़ियों के ऊपर वो स्नो बैठ रही थी। अब वो जब स्नो बैठ रही थी उसकी वजह से सारी कूलिंग अंदर आ रही थी, और जब वो कूलिंग अंदर आ रही थी तो हमें बार बार हीटर भी ऑन करना था, शीशा हम नीचे कर नहीं सकते थे। तो वो हीटर क्या कर रहा था, वो सांस भी हमें एक दूसरे का इनहेल कर रहे हैं, और बहुत ज़्यादा सफोकेशन हो रही थी। और एक ग्रेजुअली हमारा एक दोस्त था, वो थोड़ा सा सेहत का नहीं था इतना तगड़ा, तो उस बेचारे के हाथ मतलब कि टेढ़े हो गए, आंखें भी उसकी थोड़ी सी फिर गई, मतलब कि वो बेहोशी में चला गया था। और हमने गाड़ी के अंदर उसको किसी तरीके से ठीक किया, कुछ खिलाया पिलाया, स्प्राइट दी, पानी पिलाया, सब कुछ किया। कोई तकरीबन आधे घंटे बाद जाके उसकी तबीयत ठीक हुई। उसके पाँव पे हमने जैकेट बांधी, उसके सीने पे हमने एक जैकेट बांधी, उसके ऊपर उसे हमने चादर दे दी, फुल पैक किया ताकि उसको हीट शीट मिले। तो वो मतलब कि वो फिर स्टेबल हुआ तकरीबन कोई 15-20 आधे घंटे बाद जाके। वो फिर उसका भी वो जो टेन्योर था हमारे लिए बहुत मुश्किल था। अच्छा, वहाँ उस चौंक में खड़े हुए हम लोगों ने फिर डिसाइड किया कि यार अब कुछ करना है। अब जैसे आपके दोस्त के साथ ये पैनिक क्रिएट हुई सिचुएशन, बहुत से हो सकते हैं, और आपके इर्द गिर्द और भी कई लोग होंगे, बिल्कुल बिल्कुल, उनके बारे में थोड़ा सा बताएं। क्या वो जो लोग थे वो बेसिकली मैंने आपको बताया ना, अभी लोगों के अंदर इतनी वो अवेयरनेस नहीं आ रही थी कि हम लोग बहुत खतरनाक जगह पे हैं और यहाँ पे कुछ खतरनाक होने वाला है। तो लोग अभी इजी थे, मतलब किस तरह से इजी थे, थोड़ा सा बताएं। मतलब कि गाड़ियों से बाहर निकल रहे हैं, एक दूसरे के साथ स्नो के साथ खेल रहे हैं, कहीं से उनको कलर मिल गए थे, वो बोतलों में डाल के तो वो अपने नाम लिख रहे हैं, और मतलब कि इस तरह की वो एक्टिविटीज में मसरूफ हुए हैं। अभी नहीं उनको पता कि भाई आगे ट्रैफिक तो चलने वाली नहीं है और तुम सारी रात इधर ही हो, और रात होने वाली है, और रात हो चुकी है, ऑलरेडी हो चुकी है जी।
इतने प्रोसीजर में रात हो चुकी हुई है, 7 बज चुके हुए हैं, और स्नो के अंदर जो 7 बजे होते हैं वो तकरीबन आम दिनों की 7 बजे से कुछ ज़्यादा खतरनाक 7 होते हैं। और वहाँ पे लाइट भी नहीं थी बिल्कुल भी, पूरे मरी में लाइट तो 3-3 4-4 दिन नहीं थी, सारे जनरेटर्स पे चल रहा था काम। और जिधर हम थे अब तो वो हाईवे थी, और उस हाईवे पे तो ऑब्वियसली जनरेटर्स का कोई इतना खास था नहीं जरूरत, ना स्ट्रीट लाइट्स थी, तो बिल्कुल अंधेरा हो चुका हुआ था। सिर्फ ये गाड़ियों की अपनी लाइट्स की वजह से आप लोगों को कुछ नज़र आ रहा था तो आ रहा था। और तब भी कंटिन्यूसली स्नोफॉल? जी, अभी कंटिन्यूसली अब स्नोफॉल हो रही है। जुम्मे से पहले स्टार्ट हुई थी स्नोफॉल, और अगले दिन सुबह तक स्नोफॉल ही हुई है। अब इसके दौरान में स्टॉर्म्स आए हैं, 1 नहीं 2 नहीं 3-3 4-4 दफ़ा स्टॉर्म आया है, और काफ़ी तेज़ स्टॉर्म आया। अच्छा, अब रात हो गई है, अब हम फंस गए में हैं वहाँ से, इस चौक से अब किसी एनी हाउ कुछ हुआ है और गाड़ियाँ चलनी शुरू हो गई हैं। हम लोगों को थोड़ा सा सांस में सांस आया कि यार नहीं यार, वाकई हम निकल जाएंगे। वो गाड़ियाँ इस तरह चौक से नीचे गई हैं, हम हाईवे के ऊपर अब ट्रैक पे हो गए हैं, क्यू लगा हुआ है, वो क्यू लगा हुआ है, क्यू के अंदर चल रहे हैं, मतलब कि क्यू बिल्कुल ही स्लो हो गया हुआ है। आधे घंटे बाद जाके कोई अगर टायर आपका मूव हो रहा है तो वो तकरीबन कोई 2 कदम या 3 कदम बस। अब हम लोग ये देख रहे हैं कि यार वहाँ पे लेडीज़ हैं, वो उनको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम था वो वॉशरूम का ही था। दूसरा प्रॉब्लम था वहाँ पे खाने का। वहाँ पे खाना फूड जो था बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका हुआ था। मतलब कि रेस्टोरेंट्स थे, ऐसा नहीं कि वहाँ पे रेस्टोरेंट नहीं था, कोई जगह नहीं थी, रेस्टोरेंट्स थे, लेकिन उनका खाना ऑलरेडी बिक चुका हुआ था। मतलब कि वो कह रहे थे यार जाओ हमें सब्जियां ला दो तो हम तुम्हें बना देते हैं, हमें चिकन ला दो तो हमें बना देते हैं। तो वो इस तरह की चीज़ें नहीं थी उनके पास कि वो बना के इनको खिला सके। अब लोग भूख से भी, अब हमें तो तकरीबन हो चुके हुए थे 12 से 16 घंटे भूखे, और हम लोग तो खुद भी कुछ नहीं खा रहे थे कि मतलब कि बाद में वॉशरूम यानी कि किधर जाना है, वो उस वजह से भी हम लोगों ने थोड़ा सा सोचा कि यार नहीं इतना हैवी मील नहीं लेना। एक टाइम आया कि मतलब कि अब रात के बज गए हैं 11, और मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है, मेरे साथ वाले की भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है। अब टाइम आ गया था हमारा डिसीजन लेने का कि अब इस गाड़ी में बैठना है या निकलना है। हम 5 में से 3 ने डिसीजन ये लिया कि हम लोग यहाँ से निकलते हैं, नीचे तक जाते हैं, कोई होटल ढूंढते हैं, कोई जगह ढूंढते हैं, वहाँ पे गाड़ी या तो पार्क करते हैं या स्टे करते हैं। आप लोगों को हम कॉल करेंगे, तुम लोग पीछे से गाड़ी लेके आ जाना, जितने भी तुम लोगों को देर लगेगी, और वहाँ पे खड़ी करना, हम रात रुकेंगे, स्टे करेंगे, अपना कुछ खाएंगे, अगले दिन चलेंगे। अब ये जो आप तीनों ने डिसीजन जी, बाहर स्टॉर्म है बहुत तेज। क्या एवरेज टेम्परेचर आपको लगता है? -6 था उस टाइम, मैंने चेक किया। नहीं हम लोग नहीं, इतनी खास नहीं थी, मतलब कि हम कोई वो शूज, कोई स्पेशल शूज स्नो वाले लेके गए हुए थे, ऐसा नहीं था। अच्छा, वहाँ पे फिर वो डिसाइड किया, हम तीनों बाहर निकले। जब बाहर निकले तो हमें हुआ कि हम गलत बाहर निकल आए, अब हमें वापस गाड़ी में बैठना चाहिए। लेकिन हालात आपको मैंने बताया कि इतने ख़राब थे कि भूख बहुत ज़्यादा लग गई थी अब, और हो रहा था कि थक चुके हुए थे एक जगह पे बैठ बैठ के स्टे कर के, कि वहाँ से अब हम पैदल, अब हमने वॉक शुरू कर दिए। अब हम बर्फ़ के ऊपर वॉक कर रहे हैं, चल रहे हैं, और गाड़ियाँ हमारे साथ हैं, हम गाड़ियों के साथ साथ चल रहे हैं। मतलब कि मुझे ऐसा एक पॉइंट नहीं नज़र आया। मैंने टोटल वॉक की है कोई तकरीबन 6 किलोमीटर्स की। ठीक है, वाह। उस 6 किलोमीटर की वॉक में मुझे कोई ऐसा जगह, ऐसी सड़क, ऐसा मुझे नज़र नहीं आया कि जहाँ पे गाड़ियाँ ना हो। वो टोटली गाड़ियाँ एक दूसरे के साथ स्टैक हुई हुई हैं शुरू से लेकर एंड तक। और ब्रो मतलब कि रास्ते में बर्फ़ पड़ रही है, कपड़े फुल गीले हो चुके हैं, शूज़ हमारे गीले हैं, पाँव यानी कि जवाब दे गए। एक टाइम आ गया कि भाई बस अब और नहीं चलना मैंने, लेकिन हिम्मत कर रहे हैं कि यार किसी तरह पहुंच जाए। मैं अपने दोस्त को कह रहा था कि यार के रास्ते में रोके ना तो किसी को कहते हैं कि यार कुछ खाने के लिए है, कोई बिस्किट है तुम्हारे पास या कुछ है तो दे दो यार, भूख बहुत लग रही है। और ग्रेजुअली जो लोग ऊपर जा रहे हैं, वो गाड़ियों पे तो बिल्कुल भी नहीं जा रहे लोग, क्योंकि वो स्टक हैं। लोग जो लोकल्स आए हुए हैं वो क्या कर रहे हैं, वो पैदल हो गए हैं, अपना सामान उन्होंने कैरी किया हुआ है, और वो लोग सारे पैदल काफिला बना के ऊपर चढ़ रहे हैं माल रोड को।
और हम लोग उन्हें कह रहे हैं कि यार आप लोग क्यों ऊपर जा रहे हो, ऊपर ये हालात हैं, ऊपर कमरा नहीं है आपको, ऊपर इतनी महंगी चीज़ें हैं, ऊपर से स्टॉर्म आया हुआ है, किस तरह जाओगे, तुम्हारे साथ औरतें हैं, तुम्हारे साथ लड़कियां हैं, तुम्हारे साथ बच्चे हैं, किस तरह जाओगे। और वो लोग कह रहे थे कि यार हम लोगों ने जाना है, हम लोगों ने स्नो फॉलिंग देखनी है, हमने जाना ही जाना है। ओके। उन लोगों को रोकने की कोशिश की, वो नहीं रुके। हमने कहा अब तो हम चलते जा रहे थे, यानी कि इसमें रुकने वाली तो ऐसी कोई बात नहीं थी। यानी कि 10 मिनट के लिए भी अगर मैं रुका था वहाँ पे पूरे उस टेन्योर के अंदर, वो 10 मिनट मेरे लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक थे, क्योंकि जब मैं स्टे कर गया था मेरी जो बॉडी थी ना वो हुई हुई थी वार्म, पैदल चल चल के, तो मुझे वो इतना नहीं महसूस हो रहा था। लेकिन जैसे ही मैं वहाँ पे मैंने स्टे किया ना, तो मैं फ्रीज हो गया था उस जगह पे, कि अब मैं कह रहा था कि यार आगे नहीं जा सकता। लेकिन वो तो दोस्त साथ थे, उनमें से एक दो ने ज़रा थोड़ी सी हिम्मत दिलाई कि यार नहीं यार चलो, यहाँ किधर रहेंगे, यहाँ तो कुछ भी नहीं है, सर्वाइवल ही नहीं है। तो अब हम नीचे चलते आ रहे हैं, चलते आ रहे हैं, चलते आ रहे हैं। अब गाड़ियाँ हमारे साथ हैं, हम लोग उनके साथ नीचे चलते आ रहे हैं। जो फैमिलीज वगैरह थी उनका क्या? दे आर स्टक इन फैमिलीज। वो आपके इर्द गिर्द आपको कौन लोग नजर आ रहे थे? कोई मतलब कि ऑब्वियसली दे वर आल्सो। हाँ जी, हमारे साथ ऑब्वियसली कोई ऐसी बात नहीं थी कि हम अकेले 3 जने नीचे जा रहे थे, हमारे साथ और भी लड़के थे, मतलब कि ऐसे थे जिन्होंने यही फैसला किया कि अब हम लोग वापसी को जाने हैं और पैदल चलते हैं। थे ग्रुप्स, थे पीछे थे, आगे भी थे, और वो वापसी को जा रहे थे। और वो लोग भी उन लोगों को रोक रहे हैं जो ऊपर जा रहे हैं कि यार नहीं ऊपर जाओ, ऊपर अभी हालात नहीं है जाने वाले, जब नॉर्मल हो जाएंगे फिर आप लोग चले जाना। प्रॉब्लम ये थी कि जो नीचे से ऊपर आ रहे थे उनको इसलिए रोका जा रहा था कि वो अपनी कन्वेंस छोड़ के आ रहे थे, क्योंकि वो लोकल आए हुए थे, और ऊपर जाके उनको कन्वेंस अब मिलनी नहीं थी नीचे आने के लिए, क्योंकि हर चीज़ तो ब्लॉक थी। सारी लोकल्स वैन्स, ट्रक या वो 4x4 जो वहाँ पे जो भी चलते हैं वो सारे ब्लॉक थे। इतनी देर में मैं क्या देखता हूँ कि हर चीज़ ब्लॉक है। एक आर्मी की गाड़ी आती है जीप में, जीप थी वो आर्मी की, मुझे अब नहीं पता कि वो किस रैंक के बंदा था, कौन नहीं था, लेकिन वो गाड़ी आई है, उसके लिए वहाँ पे मतलब कि रेंजर्स आई है। उन लोगों ने, आर्मी थी कि रेंजर थी, उन्होंने सारी लेन्स को साइड पे किया। जो आने वाली लेन थी उसके ऊपर वो आर्मी की गाड़ी गई, और उसको उन लोगों ने सबसे पहले निकलवाया कि भाई फुल प्रोटोकॉल इसको मिलना चाहिए, ये बंदा यहाँ से निकलना चाहिए। ओके। अब पैदल चलते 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 एक ऐसा मकाम आ गया कि अब हमें महसूस होने लग गया, अब स्नो रुक गई है, बारिश शुरू हो गई भी है। उस बारिश की वजह से हम लोग फुल गीले हैं, और ठंड तो बहुत ज़्यादा लग रही थी। यानी कि हम जब नीचे उतरे हैं, वहाँ पे एक ऐसा टाइम आ गया था कि हमें वहाँ पे अब गाड़ियाँ नज़र आ रही हैं, ऊपर से ट्रैक्स नज़र आ रहे हैं कि उन ट्रैक्स के ऊपर गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं। और मैं अपने दोस्त को कह रहा हूँ यार यहाँ पे जाना है, मतलब कि ये अभी हमने चलना है। तो वो कहता है हाँ यार ये अब मजबूरी है, चलना है तो चलो। तो मतलब कि वो तो एक कोई यानी कि काफिला टाइप ही हम लोग कोई एक था कि पता नहीं हमने कोई फतह करना है वो। अब हम सर्वाइवल मोड, अब नीचे गए हैं, चल रहे हैं, रास्ते में फैमिलीज हैं। अच्छा, जो नीचे फंसे हुए थे ना, वो लोग एक तो इसलिए फंसे थे कि क्रेनर वहाँ पे लग चुका था जो कि बर्फ़ को साइड पे कर रहा था, रोड क्लियर करवा रहा था, तो उसकी वजह से ट्रैफिक बहुत स्लो थी, बारी बारी गाड़ी कर साइड से निकल रही थी। अच्छा, जो वो नीचे फैमिलीज थी वो तो फुल एंजॉय में थे, गाने शाने उन्होंने लगाए में, हल्ला गुल्ला डांस डूंस कर रहे हैं। मतलब उनका तो अभी टाइम शुरू हुआ था उस ट्रैफिक के अंदर स्टक होने का जी। और उनको नहीं पता था कि आगे क्या होना है, कि मतलब कि कोई स्टॉर्म आएगा या गाड़ी ना हिलने की वजह से लोगों की गाड़ियों के ऊपर बर्फ आई, जिसकी वजह से वो लोग दरवाजे भी नहीं अपने खोल सके। और खिड़कियां खोलने का मतलब ये था कि अंदर बर्फ से ही, मतलब ठंड से ही बीमार होना। ब्रो, नीचे एक टाइम आया कि जब बारिश शुरू हो गई, अब हमें पता लग गया कि यार अब हम पहुंच गए हैं, यानी कि अब लग रहा है कि अब हम थोड़ा सा इजी वाली जगह पे आ गए। अब प्रॉब्लम ये थी कि हाईवे के ऊपर थे, कोई अड्डा तो वहाँ पे था नहीं कि जहाँ से हमें बस वगैरह या कोई लोकल मिल जाए जिसको हम के नीचे चला जाए। तो हमने देखा हमारे पीछे ना एक ग्रुप था, वो 6 लड़के थे। तो हमने उनसे बात की कि यार हम मिलके कोई ऐसी पिकअप, कोई ऐसा बस वगैरह करवा लेते हैं कि जिसमें हम लोग बैठ के नीचे फैज़ाबाद तक चले जाएं। हमारे जो 2 दोस्त थे वो गाड़ी में ही हैं, वो लोग, क्योंकि गाड़ी भी तो ऑब्वियसली लेके आनी थी। हमने रास्ते में कोशिश की जगह ऐसी देखने की कि जहाँ पे हम गाड़ी पार्क कर दें और उनको कहें कि तुम लोग भी आ जाओ,
और कल परसों जब भी हम जाएं तो जाके गाड़ी वहाँ से निकलवा लें। सही। लेकिन हमें कोई रास्ते में ऐसी जगह नज़र नहीं आई कि जिधर हम गाड़ी सेफली पार कर लें। जगह तो बहुत थी गाड़ी खड़ी करने की, लेकिन सेफ नहीं हमें महसूस हुई। अब ब्रो वो लड़कों के साथ हम कोलैब हो गए हैं, वो उन्होंने हमें कहा ओके हमें एक गाड़ी भी मिल जाती है वहाँ पे जो कि हमें नीचे फैज़ाबाद में लेके जाएगी। सबसे डेडली सीन जो मैंने देखा है वो ये था कि वहाँ पे एक फैमिली थी, मियाँ बीवी थे वो, और उनके साथ उनका एक बच्चा था। वो बच्चा होगा तकरीबन कोई 3-4 साल का। और ब्रो ये कहाँ पे आपने देखा है? ये हाईवे के ऊपर एंड जहाँ से ट्रैफिक अब जब बारिश बंद होना, बारिश तो हो रही है कॉन्टिन्यूसली हो रही है, वो बारिश हाईवे से लेकर नीचे पिंडी तक बारिश हो रही है, इस्लामाबाद में भी बारिश हो रही है। और नहीं उनकी गाड़ी नहीं थी, वो लोग भी आई थिंक सो आगे कहीं स्टक थे, या वो फैमिली का ना कुछ कहीं पे उनकी गाड़ी खड़ी हुई थी। लेकिन वो औरत इतनी रो रही थी, इतनी ज़्यादा, मतलब कि वो मुश्किल से आई हुई थी। किसी ऐसा उसने टाइम देखा था कि उसको हो रहा था कि हम यहाँ से शायद ना बच पाए। तो उन लोगों ने फैसला ये किया कि हम अपना ये जो बच्चा है ये किसी को हैंड ओवर करते हैं। उसे कहते हैं कि यार ये हमारा बच्चा, इस ये एड्रेस है, ये हमारे जानने वाले हैं, नीचे आप जाके कॉल कीजिएगा, उनको ये बच्चा हैंड ओवर कर दीजिएगा। ब्रो जब मैंने देखा ना कि उस औरत को वो बच्चा उन लड़कों को हैंड ओवर करते हुए, उस माँ की आंखों में जो आंसू थे, एक अपना बच्चा देना किसी को कि यार मैं तो पता नहीं बचूं कि ना बचूं, एटलीस्ट मेरा बच्चा तो बच जाएगा। और ब्रो वो हम बच्चा लेके, वो 6 लड़के सबसे और मुश्किल 2, काम है ये कि हम वो बच्चा लेके, और उस बच्चे को, उन 6 लड़कों को मैं अप्रिशिएट करता हूँ। मैं नहीं जानता इस दुनिया में वो कहाँ पे हैं इस टाइम, लेकिन मैं अप्रिशिएट करता हूँ उन 6 लड़कों को। उन्होंने उस बच्चे की इतनी केयर की कि उसके पाँव भी ज़मीन में नहीं लगने दिए। उसकी एक्चुअली एक टांग जो थी ना वो पैरालाइज हो चुकी थी सर्दी की वजह से, तो वो बार बार रो रहा था और कह रहा था मुझे करंट लग रहा है, मुझे करंट लग रहा है। बेसिकली वो पैरालाइज होने की वजह से कुछ चीज़ अगर उसको टच होती थी तो उसको यही महसूस होता कि ये करंट टाइप चीज़ है। तो वो रो ही जाए, माँ का नाम ले, बाप के पास जाना है, तो लेकिन उसे वो लड़के कहें कि यार नहीं तुमने अभी नीचे जाना है, तुम्हारे वो रिलेटिव्स नीचे वेट कर रहे हैं। तो बच्चा था, उसको क्या, उसको ये बातें समझानी थी, लेकिन हाउ नो, हमें नहीं पता कि उसकी वो फैमिली बच्ची है कि नहीं बच्ची है, वो माँ किधर है उसकी कि नहीं है। वो बच्चा हमारे साथ नीचे आया, उसको उन्होंने कॉल की उसके रिलेटिव्स को, वो रिलेटिव्स वहाँ पे आए और उनको वो बच्चा हैंड ओवर किया। वाह, मतलब कि वो क्या फीलिंग होगी उस माँ के अंदर कि उसने अपना वो बच्चा उसके हाथ में दिया कि यार मैं बचूँ या ना मैं बचूँ, एटलीस्ट मेरा बेटा, मेरा बच्चा, मेरा ये तो ज़िंदा रहेगा ना। और ब्रो फिर वहाँ से हम लोग फैज़ाबाद पहुँचे, वहाँ से हमने लोकल ली, होटल में गए, स्टे किया, और सुबह तकरीबन 11 बजे सुबह अगले दिन, ये 8 तारीख हो गई है, हम लोग 5 तारीख के निकले हुए, 8 तारीख सुबह 11 बजे हमारी गाड़ी वहाँ से पिंडी पहुँचती है। अच्छा, उन दोस्तों का क्या, वो जो 2 रह गए थे? वो जो 2 दोस्त थे उन्होंने आके हमें अगले दिन बताया, तकरीबन कोई 3 गाड़ियाँ छोड़ के ना आगे एक गाड़ी खड़ी हुई थी जिसमें सुबह 5 बजे ना इतना हैवी स्टॉर्म आया कि वो डेथ हो चुकी हुई थी उनकी। वो एक 4 दोस्त थे और वो उस गाड़ी के अंदर थे और उनकी डेथ हो चुकी हुई थी, जो मेरे दोस्तों ने बताया। लेकिन लोगों को ये नहीं पता भी चल रहा था कि गाड़ी के अंदर डेथ हो चुकी है लोगों की, क्योंकि हर बंदा तो अपनी वहाँ पे था कि हम निकलें यहाँ से किसी तरह से, क्योंकि गाड़ियाँ स्टिल खड़ी हुई हैं, बर्फ़ ऊपर आ चुकी है, अब टायर जैम हो गए हैं, आगे पीछे नहीं हो सकते। आपके पास सिर्फ 2 रास्ते हैं, या अंदर बैठे रहो, यहाँ पे पैदल निकल जाओ। और जो लोग पैदल निकले हैं वो लोग बच गए हैं, जो नहीं निकले वो अंदर बैठे रहे हैं। और ड्यू टू वो आपका वो पता होगा आपको, मोनोऑक्साइड की वजह से आप कार्बन मोनोऑक्साइड जी एग्जॉस्ट आपके जो है जी बिल्कुल ब्लॉक हो गए, इस वजह से सारी इंजरीज हुई हैं। एक फैमिली थी वहाँ पे जो कि तकरीबन कोई 5 बच्चे अपने साथ लेके आया हुआ था एक, और उसने उससे पहले एक वीडियो बनाई अपने बच्चों की कि मतलब कि तुम्हें कैसा फील हुआ, तुम मरी आए, मतलब पूरा उसने अपने बच्चों का इंटरव्यू किया। और उसको क्या पता था कि अभी 15-20 मिनट बाद या आधे घंटे बाद मेरी लाइफ नहीं है यहाँ पे। मतलब कि लोग सोए हैं अपनी तरफ से, नींद की है उन्होंने,
लेकिन वो नींद की आंखें कभी खुली नहीं। स्पीकिंग ऑफ वीडियोस, सोशल मीडिया पे आपने कई वीडियोस देखी होंगी जिसमें लोगों ने दरवाजे खोल खोल के डेड बॉडीज को दिखाया। हम सिर्फ पब्लिसिटी के लिए और अपने लाइक्स और फॉलोअर्स के लिए हम कुछ सोचते नहीं और बस इस तरह की वीडियोस बना के पब्लिक कर देते हैं। ये हमारी एक पब्लिक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हम इस तरह एक्ट रिस्पॉन्सिबल, मतलब कि इस तरह की हरकतें मेरा नहीं ख्याल होनी चाहिए, स्पेशली कमिंग फ्रॉम अ प्लेटफॉर्म जो आप पूरी दुनिया में शाया कर रहे हैं। तो मेरे भाइयों इस चीज़ का ख्याल रखें, ऐसे ना किया करें। So this is the story of Haider Bukhari with his own eyes, and my name is Abdullah Shah. This is Surge and we're signing out. Take care.